तो अभी है शाम का टाइम, अभी जा रहे हैं पानी और दाना लगाने। तो यहाँ पे जो है अब पानी भरने की तैयारी चल रही है। और अभी जो है हम लोग पानी भर लिए। अब यहाँ पे पानी अब लग गया है और दाना भी लग चुका है हमारा, सब ओके है। अब